सुनते हुए गोलू ने किसी तरह अपनी जेब से फोन निकाला। पापा बचाओ, वो रोते हुए बोला, जबकि उसकी माँ पास में जख्मी पड़ी थी। फोन पर अपने बेटे की चीख सुनकर म्याऊ का खून खौल उठा। वो बिजली की रफ्तार से घर वापस आया। उसकी आंखों में गुस्सा था और मुट्ठियां भिंची हुई थी। म्याऊ एक तूफान की तरह गुंडों पर टूट पड़ा। उसने गुंडों को ऐसे धोया जैसे वॉशिंग मशीन में गंदे कपड़े धोए जाते हैं। एक एक को उठाकर पटका। सारे गुंडों को हराने के बाद म्याऊ ने गोलू को वॉशिंग मशीन से बाहर निकाला और उसे कसकर गले लगा लिया। लेकिन तभी घर के बाहर पुलिस की गाड़ी का सायरन गूंजा। पुलिस ने म्याऊ को कानून हाथ में लेने के जुर्म में गिरफ्तार कर लिया। जब पुलिस उसे ले जा रही थी तो म्याऊ ने गोलू की तरफ देखकर आंख मारी और कहा, फिक्र मत कर बेटा, पापा जल्द ही वापस आएंगे।